चलिए आज बनाते हैं बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी चिकन ब्रेड पॉकेट्स। इसे बनाने के लिए बोनलेस चिकन को इस तरह कट करके लिया है। चिकन को मैरिनेट करने के लिए इसमें डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट, नमक, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला पाउडर, नींबू निचोड़ के डाल दें। फेटा हुआ दही डाल के चिकन को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चिकन को 10 से 15 मिनट के लिए मैरिनेट होने देंगे। एक पैन में डालेंगे तेल, मैरिनेट किया हुआ चिकन को डाल देंगे, कवर करके इसे कुक होने दें। तब इसमें डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटी हुई प्याज। आप चाहे तो यहाँ पे अपने मनपसंद की कोई भी वेजीज ऐड कर सकते हैं। टोमेटो सॉस और ग्रीन चिल्ली सॉस डाल के इसे मिक्स कर लेंगे तो टेस्टी सी चिकन की स्टफिंग बनके तैयार है। लेंगे ब्रेड के स्लाइसेस, इसका ब्राउन वाला पार्ट को कट कर ले और इसे फ्लैटन एंड बेल लेंगे। इसमें प्रिपेयर किया हुआ चिकन को डाल के साइड में पानी लगा के पॉकेट का शेप दे देंगे। मैदे और कॉर्नफ्लोर का स्लरी में डिप करके ब्रेड क्रम्स में डाल के इसे अच्छे से कोट कर लें। फ्राई करने के लिए गरम तेल में डाल के क्रिस्पी और अच्छा कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। उसके बाद निकाल के अपने मनपसंद कोई भी चटनी के साथ सर्व करें। तो आप भी एक बार इस रेसिपी को जरूर ट्राई करें। अगर पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। एंजॉय कीजिए और खुश रहिए।